इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई, अगर आप जैसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पर कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन आता है इसे ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। तो बस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।